হাতে মাত্র আর দুটো দিন সামনে একুশে জুলাই শহীদ দিবস ধর্মতলায় মহাসমাবেশের ডাক দিয়েছে মুখ্যমন্ত্রী মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় সেই শহীদ দিবস পালনের প্রস্তুতির তুঙ্গে তার আগে তৃণমূলের পক্ষ থেকে সভা করা হল বহরমপুরে এ সভায় উপস্থিত ছিলেন জেলার সাংসদ খলিলুর রহমান আবু তাহির খান ও ইউসুফ পাঠান এই তিন সাংসদ ছাড়াও সমস্ত তৃণমূলের এমএলএ ও বিশিষ্ট নেতৃবর্গ উপস্থিত ছিলেন জেলা তৃণমূলের সভাপতি অনুষ্ঠান শেষে সাংবাদিকদের বিভিন্ন প্রশ্নের উত্তর দিলেন বহরমপুরের সাংসদ ইউসুফ পাঠান

जिस दिन से यहाँ से गया हूँ मैं रिजल्ट आया सर्टिफिकेट मिला उसके बाद घर पे गया हूँ मैं मेरा एक भी ऐसा दिन नहीं होगा जब मैंने बहरामपुर के बारे में और बहरामपुर के लोगों के बारे में मैंने यहाँ के लीडर्स को फोन करके पूछा ना और डेविड जी से मेरा रेगुलर बात होता है हर शाम को कि बहरामपुर के क्या न्यूज़ है क्या है ये और दूसरी बात यहाँ पर मुझे बहुत से लोग वो दिखता है ना के पास मेरा नंबर भी है और ईमेल एड्रेस भी है तो उनके साथ मैं बिल्कुल कनेक्टेड रहा हूँ और मैं वादा करके गया हूँ यहाँ से और वादा अभी भी करता हूँ कि मैं कभी भी यहाँ से मिसिंग नहीं हूँ मेरे पहले भी बहुत सारे कमिटमेंट है फैमिली का कमिटमेंट है साथ साथ में स्पोर्ट्स का कमिटमेंट है मेरा और ये जिम्मेदारी जो मुझे यहाँ पर दी है बहरामपुर में और बहरामपुर के लोगों ने तो ये कमिटमेंट भी है तो मुझे बिल्कुल अपने कमिटमेंट और जो वादे मैंने किए मुझे बिल्कुल पता है जिस तरह से मैं मेरी अपनी फैमिली के लिए जो कमिटमेंट होती है जो, जो नीड होती है मैं खड़ा रहता हूँ उनके लिए फैमिली के लिए उसी तरह यहाँ बहरामपुर की ये जो फैमिली है मेरी मैं हमेशा इनके लिए हाजिर हूँ चाहे मैं बहरामपुर में हूँ या दिल्ली में हूँ या गुजरात में हूँ या कहीं और आ, कोई कमिटमेंट से गया हूँ लेकिन मेरा दिल यहीं पे हमेशा है और हमेशा यहीं पे रहेगा ये आप सब से मेरा वादा है और मैं मिसिंग कभी भी नहीं था और मिसिंग नहीं रहूंगा